और आज मैं आप सबसे ये GIT-14 के फ़ायदे के बारे में आपसे कुछ शेयर करना चाहती हूँ, जो जिससे मुझे ये इससे कुछ फ़ायदा मिला है। तो मुझे जब खांसी होती है तो 10 दिन 15 दिन कभी कभी महीना भी लग जाता है, लेकिन मेरी खांसी ठीक नहीं हो पाता है। जितना भी एलोपैथिक दवाई ले लूँ, जो भी कर लूँ, नहीं ठीक हो पाता है। फिर मेरे एक दोस्त ने मुझे ये GIT-14 रिकमेंड किए और बोले कि इसको यूज करके देखो, इसको खा के देखो, फिर देखना रिजल्ट आता है कि नहीं। फिर मैंने बस 3 से 4 दिन गर्म पानी में 5-5 ड्रॉप लेना शुरू कर दिया और इससे मुझे बहुत ही रिलीफ मिला। खांसी एकदम छूट गया मेरा और बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है रिजुवनाइन का, और ये मेरा सबसे अच्छा और प्यारा प्रोडक्ट है। हमेशा मेरे घर में रहता है, हर दिन मैं इसको यूज करती हूँ। तो बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। थैंक्स टू रिजुवनाइन एंड इम्यून थेरेपी। थैंक यू सो मच।